90s के सुपरस्टार गोविंदा के मिस फायर हादसे के बाद सबके मन में बस एक ही सवाल है कि आखिर कैसे कोई खुद को गोली मार सकता है। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स, गोविंदा के मैनेजर ने बताया कि जब गोविंदा सुबह 4:30 बजे के करीब अपनी लाइसेंस रिवॉल्वर को साफ कर रहे थे, तब उनके हाथ से गन स्लिप हो गई, जिस वजह से मिस फायर हुआ और वो गन शॉट उनके पैर पर जा लगा। गौर करने वाली बात यह है कि जब ये हादसा हुआ तब गोविंदा अपने घर पर अकेले थे। इंसिडेंट के तुरंत बाद गोविंदा ने अपनी वाइफ और मैनेजर को कॉल किया, क्योंकि वाइफ आउट ऑफ टाउन थी, इसीलिए उनके मैनेजर उन्हें हॉस्पिटल लेकर गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस केस में पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन पूरी कर ली है और उनका कहना है कि ये सिर्फ एक इंसिडेंट ही है, इसमें कोई साजिश या गड़बड़ी की बात सामने नहीं आई। सोशल मीडिया यूजर और उनके फैंस के मन में भी कई तरह के सवाल आ रहे थे, जैसे क्या गोविंदा को किसी से खतरा महसूस हो रहा था जो उन्होंने इतनी सुबह अपनी रिवॉल्वर निकाली, और रिवॉल्वर का सेफ्टी लॉक हो तो गोली चल नहीं सकती, तो क्या गोविंदा बिना सेफ्टी लॉक लगाए ही अलमीरा में से रख रहे थे। वैसे और भी ऐसे कई सवाल है जो फैंस के मन में आ रहे हैं, बट असली सच्चाई क्या है ये तो गोविंदा की ऑफिशियल स्टेटमेंट आ जाने के बाद ही सबको पता चल जाएगा। और फैंस के लिए खुशखबरी की बात ये है कि गोविंदा अब ठीक है और हॉस्पिटल से डिस्चार्ज भी हो चुके हैं। 90s के सुपरस्टार गोविंदा के मिस फायर हादसे के बाद सबके मन में बस एक ही सवाल है कि आखिर कैसे कोई खुद को गोली मार सकता है। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स, गोविंदा के मैनेजर ने बताया कि जब गोविंदा सुबह 4:30 बजे के करीब अपनी लाइसेंस रिवॉल्वर को साफ कर रहे थे, तब उनके हाथ से गन स्लिप हो गई, जिस वजह से मिस फायर हुआ और वो गन शॉट उनके पैर पर जा लगा। गौर करने वाली बात यह है कि जब ये हादसा हुआ तब गोविंदा अपने घर पर अकेले थे। इंसिडेंट के तुरंत बाद गोविंदा ने अपनी वाइफ और मैनेजर को कॉल किया, क्योंकि वाइफ आउट ऑफ टाउन थी, इसीलिए उनके मैनेजर उन्हें हॉस्पिटल लेकर गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस केस में पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन पूरी कर ली है और उनका कहना है कि ये सिर्फ एक इंसिडेंट ही है, इसमें कोई साजिश या गड़बड़ी की बात सामने नहीं आई। सोशल मीडिया यूजर और उनके फैंस के मन में भी कई तरह के सवाल आ रहे थे, जैसे क्या गोविंदा को किसी से खतरा महसूस हो रहा था जो उन्होंने इतनी सुबह अपनी रिवॉल्वर निकाली, और रिवॉल्वर का सेफ्टी लॉक हो तो गोली चल नहीं सकती, तो क्या गोविंदा बिना सेफ्टी लॉक लगाए ही अलमीरा में से रख रहे थे। वैसे और भी ऐसे कई सवाल है जो फैंस के मन में आ रहे हैं, बट असली सच्चाई क्या है ये तो गोविंदा की ऑफिशियल स्टेटमेंट आ जाने के बाद ही सबको पता चल जाएगा। और फैंस के लिए खुशखबरी की बात ये है कि गोविंदा अब ठीक है और हॉस्पिटल से डिस्चार्ज भी हो चुके हैं। 90s के सुपरस्टार गोविंदा के मिस फायर हादसे के बाद सबके मन में बस एक ही सवाल है कि आखिर कैसे कोई खुद को गोली मार सकता है। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स, गोविंदा के मैनेजर ने बताया कि जब गोविंदा सुबह 4:30 बजे के करीब अपनी लाइसेंस रिवॉल्वर को साफ कर रहे थे, तब उनके हाथ से गन स्लिप हो गई, जिस वजह से मिस फायर हुआ और वो गन शॉट उनके पैर पर जा लगा। गौर करने वाली बात यह है कि जब ये हादसा हुआ तब गोविंदा अपने घर पर अकेले थे। इंसिडेंट के तुरंत बाद गोविंदा ने अपनी वाइफ और मैनेजर को कॉल किया, क्योंकि वाइफ आउट ऑफ टाउन थी, इसीलिए उनके मैनेजर उन्हें हॉस्पिटल लेकर गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस केस में पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन पूरी कर ली है और उनका कहना है कि ये सिर्फ एक इंसिडेंट ही है, इसमें कोई साजिश या गड़बड़ी की बात सामने नहीं आई। सोशल मीडिया यूजर और उनके फैंस के मन में भी कई तरह के सवाल आ रहे थे, जैसे क्या गोविंदा को किसी से खतरा महसूस हो रहा था जो उन्होंने इतनी सुबह अपनी रिवॉल्वर निकाली, और रिवॉल्वर का सेफ्टी लॉक हो तो गोली चल नहीं सकती, तो क्या गोविंदा बिना सेफ्टी लॉक लगाए ही अलमीरा में से रख रहे थे। वैसे और भी ऐसे कई सवाल है जो फैंस के मन में आ रहे हैं, बट असली सच्चाई क्या है ये तो गोविंदा की ऑफिशियल स्टेटमेंट आ जाने के बाद ही सबको पता चल जाएगा। और फैंस के लिए खुशखबरी की बात ये है कि गोविंदा अब ठीक है और हॉस्पिटल से डिस्चार्ज भी हो चुके हैं।